સુરતની વરાછાની મીરા જેમ્સ કંપની સાથે એક પોઈન્ટ દસ કરોડની છેતરપિંડીના કેસમાં પાંચ ઠગ બાજુની ધરપકડ કરાઈ છે અન્ય બે આરોપીઓ વોન્ટેડ અન્ય પાર્ટીને હીરા બતાવવાના બહાને આરોપીઓ કરોડો રૂપિયાના હીરા લઈ ગયા અને જે હીરા બારોબાર અન્ય લોકોને વેચી દીધા સમગ્ર મામલે પોલીસે સાત આરોપીઓ સામે ગુનો નોંધ્યો છે જેમાંથી પાંચ આરોપીની ધરપકડ કરવામાં આવી આરોપીઓ પાસેથી અઢાર લાખની કિંમતનો મુદ્દામાલ પણ જપ્ત કરવામાં આવ્યો છે આરોપીઓના કોર્ટમાં આરોપીઓને કોર્ટમાં રજૂ કરી પોલીસે પાંચ દિવસના રિમાન્ડ મેળવ્યા मीरा जेम्स ने हीरा एक दलाल को एक करोड़ दस लाख रुपए के हीरे दिए थे तो दिखाने के लिए और सेलिंग करने के लिए और ताकि ऑर्डर प्लेस किया जा सके उन हीरो पे बाद में जब इनके कोई जान पहचान वाले जब मार्केट में गए तो उनको ये पता चला कि इनकी इन्होंने जो डायमंड्स दिखाने के लिए दिए थे दलाल को तो डायमंड्स ऑलरेडी मार्केट में बेचे जा रहे हैं ऑलरेडी कहीं कहीं ऑलरेडी बेचे जा चुके भी हैं पहले भी तो इस पर इनको डाउट हुआ फिर इन्होंने पूछपरछ की तो पता चला कि ये जो लोग हैं इनके साथ विश्वासघात करके ये भाग चुके हैं टोटल एक करोड़ दस लाख के हीरे थे और पुलिस ने तुरंत ही इसमें हमने एफ़ दाखिल की और तुरंत ही हमें लोकेशन मिला तो हमने टीम तुरंत रवाना की टोटल अठारह लाख नौ हज़ार रुपये के हीरे और कैश अभी तक हम बरामद कर चुके हैं और पांच लोगों को ऑलरेडी हम इसमें अरेस्ट भी कर चुके हैं और कोर्ट से पाँच दिन का हमें रिमांड भी मिला है इसमें जो तो मुख्य आरोपी दो हैं मनीष महेश और पोखर करके हैं उनके सर में और ये दोनों अभी फोन स्विच ऑफ करके ये गायब हैं यहाँ पे आ, लेकिन हम इसमें एपस्कॉन्डर के तरीके से इसको ट्वीट करके इसमें इन दोनों को जल्दी से जल्दी खोज करके इनको आगे कानूनी कार्रवाई